जंगल में मौजूद जंगली जानवरों को हर पल अपने अस्तित्व के लिए लड़ना पड़ता है, चाहे वो जंगल का राजा शेर हो या चूहा। हर एक जानवर या तो अपनी जान बचाने के लिए या भोजन की जुगाड़ के लिए लड़ाई करते दिख जाते हैं। आमतौर पर इस लड़ाई में अक्सर छोटे और कमजोर जानवरों को अपनी जान गंवानी पड़ती है। आखिर ये तो जंगल का कानून है, इसे कोई नहीं बदल सकता। लेकिन हर बार हालात एक जैसे नहीं होते। कई बार दाव उल्टा भी पड़ जाता है। कई बार तो भारी भरकम और बलवान जानवरों को भी कमजोर और छोटे जानवरों के हाथों मात खानी पड़ती है और अपने शिकार से हाथ धोना पड़ता है। ऐसे मंजर अक्सर जंगली भैंसों के साथ दिखाई देते हैं, जब वो चालाकी से अपने शिकारी से उलझने के बदले निकल लेना ज्यादा बेहतर समझते हैं।